सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने YouTube चैनल मेडिसिन मंथन को और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन दबाएं जिससे कि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। स्वागत है दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल मेडिसिन मंथन में, जहां पर पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। तो दोस्तों पेश कर रहा हूं अम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड, लियोसेल्वेटामोल सल्फेट, गुआइनफेंसिन एंड मेंथोल ड्रॉप्स। चलिए इस ड्रॉप के रेट के बारे में देख लें। तो दोस्तों इस ड्रॉप्स का रेट है 60 रुपये। चलिए इस ड्रॉप्स के कंपोजिशन के बारे में देख लें। तो दोस्तों इस ड्रॉप्स में आपको अम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड 7.5 mg, लियोसेल्वेटामोल सल्फेट 0.25 mg, गुआइनफेंसिन 12.5 mg तथा मेंथोल 0.5 mg का कंपोजिशन मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस ड्रॉप्स के ब्रांड नेम के बारे में। इस ड्रॉप्स का ब्रांड नेम है एम्ब्रोहिल एलएस ड्रॉप्स। यह ड्रॉप्स खांसी का ड्रॉप्स है। यह ड्रॉप्स आपको किसी भी मेडिकल शॉप या केमिस्ट की दुकान पर आसानी से उपलब्ध मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस ड्रॉप्स के यूज के बारे में। इस ड्रॉप का प्रयोग हम अपने बच्चों में सर्दी खांसी हो उसको ठीक करने के लिए प्रयोग में लाते हैं। बच्चे के छाती में कफ जम गया हो और बहुत ही ज़्यादा खांसी आता हो, उसको ठीक करने के लिए इस ड्रॉप्स का प्रयोग बहुत ही अच्छा माना जाता है। बच्चे को निमोनिया हो गया हो, उसमें इस ड्रॉप्स का प्रयोग बहुत ही अच्छा माना जाता है। सांस लेने में तकलीफ हो, उसको ठीक करने के लिए इस ड्रॉप्स का प्रयोग हम अपने बच्चों में करते हैं। बहुत ही ज़्यादा खांसी आ रहा हो और सांस लेने में दिक्कत हो, उसको ठीक करने के लिए इस ड्रॉप्स का प्रयोग किया जाता है। पुरानी से पुरानी खांसी हो, उसमें इस ड्रॉप्स का प्रयोग बहुत ही अच्छा माना जाता है। सर्दी खांसी से जुड़ी सभी समस्याओं को ठीक करने के लिए इस ड्रॉप्स का प्रयोग हम अपने बच्चों में करते हैं। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस ड्रॉप्स के डोज के बारे में। इस ड्रॉप का प्रयोग हम अपने बच्चों में जो 5 से 7 kg के आसपास हो, उसे यह ड्रॉप्स एक ड्रॉप दिन में 2 से 3 बार दें। बच्चे को बहुत ही अच्छा लाभ मिलता है। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस ड्रॉप्स के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। यदि आपने अपने बच्चे को यह ड्रॉप्स दिए हैं तो उसमें निम्न साइड इफ़ेक्ट दिखाई दे सकते हैं। शरीर पर लाल चकत्ते निकल जा सकता है, घबराहट हो सकता है, हाथ पैर में कंपन हो सकता है, खुजली हो सकती है, उल्टी या मतली हो सकता है, दस्त लगने लगता है इत्यादि की समस्याएं यदि आपको आपके बच्चे में दिखे तो इस ड्रॉप्स का प्रयोग करना अपने बच्चों में बंद करें और अपने किसी नज़दीकी डॉक्टर की सलाह लें। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं कि इस ड्रॉप्स का प्रयोग हम किन किन बच्चों में नहीं कर सकते हैं। यदि आपके बच्चे में गुर्दे की बीमारी हो, शुगर हो, लीवर में इन्फेक्शन हो,
हृदय रोगी हो तो इस ड्रॉप्स का प्रयोग अपने बच्चों में ना करें। तो दोस्तों, यदि आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।